बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। आज हम बनाएंगे बहुत ही मज़ेदार और आसान रेसिपी चने की दाल की कबूली, जो सिंपल है और बहुत टेस्टी बनती है। तो चलें रेसिपी स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमने पतीले में हाफ़ कप ऑयल ऐड करना है और इसमें एक स्मॉल साइज़ की प्याज मैंने स्लाइस कर ली है, वो इसमें ऐड करेंगे। और इसे बहुत ज़्यादा हमने गोल्डन नहीं करना। और इसके साथ हमने कुछ साबित गरम मसाले ऐड करने। इसमें मैंने नॉर्मल साइज़ का तेज़पात लिए, इसे 2 पीस कर लिए और एक स्टिक है दालचीनी की, 10 से 12 काली मिर्च हैं, हाफ़ टी स्पून ज़ीरा है, 2 बड़ी इलायची हैं, 3 छोटी इलायची हैं और वो भी इसमें ऐड कर देंगे हम। प्याज का कलर चेंज हो चुका है। अब मैं इसमें 1 टीस्पून लहसुन अदरक ऐड करूंगी। एक मैंने मीडियम साइज़ का टमाटर लिया है, इसे स्लाइस कर लिया था, ये भी ऐड कर दूंगी। और इसके साथ मैं ऐड करूंगी हाफ़ प्याली पुदीना और 6 से 7 हरी मिर्च मैं इसमें ऐड करूंगी। मैंने 3 छोटी हरी मिर्च ली हैं और 4 बड़ी हरी मिर्च ली हैं। 1 टीस्पून नमक। 1 से 2 मिनट इसको हम थोड़ा भूनेंगे। और अब हम इसमें ऐड करेंगे 1/4 कप दही। दही से बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। दही ऐड करने के बाद 1 से 2 मिनट हम इसे भूनेंगे ताकि दही का पानी ड्राई हो जाए। अब हम इसमें चने की दाल ऐड करेंगे। 1 कप मैंने चने की दाल ली थी, इसे 2 से 3 पानी में अच्छे से धो के आधे घंटे के लिए भिगो दिया था। और चने की दाल इतनी बॉईल करनी है आपने कि वो ओवर कुक ना हो। और आप देख सकते हैं चने की दाल कितनी सॉफ्ट है, लेकिन ओवर कुक नहीं है, साबित है, टूटी भी नहीं है। वो हम इसमें ऐड कर देंगे और इसे 1 से 2 मिनट मसालों के साथ भूनेंगे ताकि चने की दाल में बहुत अच्छा सा फ्लेवर आ जाए। अब हम इसमें शामिल करेंगे चावल। मैंने 2 कप चावल लिए थे और इसे भी हमने आधे घंटे के लिए भिगो दिया था। इसमें 2 ग्लास मैंने पानी ऐड किया है। आप लोग अपने हिसाब से पानी ऐड कर सकते हैं, इसलिए कि कुछ चावल ज़्यादा पानी लेते हैं, कुछ कम लेते हैं। हो सकता है आप लोग जो चावल यूज़ करें उसमें 1.5 गिलास पानी ऐड होना हो, तो आप लोग पानी अपने हिसाब से ऐड कर सकते हैं। इसमें नमक मुझे कम लग रहा था तो मैं 1 टीस्पून मैंने नमक ऐड किया है। पानी ड्राई हो चुका है। अब हम इसे कवर करके दम पे रख देंगे। आप लोगों से हम्बल रिक्वेस्ट है, अगर आप लोगों को मेरी रेसिपी पसंद आती है तो फीडबैक ज़रूर दीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिएगा। फ्रेंड्स एंड फैमिली में लाजमी शेयर कीजिएगा। मज़ेदार सी चने की दाल की कबूली रेडी हो चुकी है और बहुत ही ज़बरदस्त खुशबू आ रही है इसमें से। और आप देख सकते हैं दम भी बहुत अच्छा लग चुका है, एक एक दाना अलग है इसका। मज़ेदार सी चने की दाल की कबूली रेडी हो चुकी है और बहुत ही मज़ेदार बनी है। आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि चने की दाल की कबूली आपको कैसी लगी। और इसे चटनी और सैलेड के साथ सर्व कीजिए, एंजॉय कीजिए और मुझे दीजिए इजाज़त। फिर अच्छी सी रेसिपी के साथ हाज़िर होंगी, जब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।